अंकल जी, आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन उठाए और बात कीजिए। किसी को आपसे ज़रूरी बात करना है, इसलिए आपको फ़ोन किए हैं। केवल 2 मिनट का समय निकालें और बात कीजिए। अंकल जी, अगर फ़ोन का आवाज़ सुनाई दे रहा हो तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा, कोई आपसे दुखी हो जाएगा। Uncle J, please pick up the call. Uncle J, please pick up the call.